ओ वाह, यहाँ पर देखो ये क्या है। और ये देखो दोस्तों, ये हमारे पास आ चुकी है बस। ये देखो दोस्तों, कितनी सुंदर और बढ़िया लग रही है ना दोस्तों। और उसके बाद हमारे पास है कार, ओ रेसिंग कार। ये देखो दोस्तों, रेड कलर की, कितनी बढ़िया है ना। और उसके बाद हमारे पास आने वाला है, ओह ये तो ऑटो रिक्शा है। वो ये देखो दोस्तों, ग्रीन और येलो कलर का। ओह इसका ड्राइवर भी आ चुका है और अब हम इन सबको ड्राइव करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। और ये देखो दोस्तों, डंपर, टोपी वाला डंपर है ये तो। ओह ये देखो दोस्तों, इसके आगे वाले टायर में नहीं है ग्रिप और पीछे वाले टायर में ऑरेंज कलर की ग्रिप लगी हुई है, ये देखो दोस्तों। और उसके बाद में हमारे पास आ रहा है ट्रैक्टर। वो ये तो ट्रॉली वाला ट्रैक्टर है, ये देखो दोस्तों, कितना बढ़िया बढ़िया लग रहा है ना दोस्तों। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो दोस्तों, ठीक है। और ये देखो दोस्तों, इसके पीछे क्या है। ओ ये तो कुछ, ओह ये तो बाइक है। ये देखो दोस्तों, ये क्यों गिरी हुई है, जल्दी से खड़े हो जाओ भैया, सीधी कर दो। ओ ये देखो दोस्तों, ये तो हमारी सुपर बाइक है, 4 व्हील्स वाली। ये देखो दोस्तों, और सब यहाँ पर आ चुके हैं और अब हम इन सबको ड्राइव करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलो हम चलें। ओ हमारे पास आ चुकी है बस, जिसको अब हम ड्राइव करने वाले हैं। तो ये चली हमारी बस। ये देखो दोस्तों, जा रही है हमारी बस। चलो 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 भैया। ओ ये देखो दोस्तों, जेरी भैया हमारा स्वागत कर रहे हैं ढोल से। ये देखो दोस्तों, ढोल बजाते हुए जेरी भैया। अब हम इसको यहाँ पर पार्क कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। और अब हमारे पास आ चुकी है कार। चलो चलो चलो, ये चली हमारी कार, जा रही है रेसिंग कार, चली हमारी कार। और ये पहुंच गई है। अब हम इसको बस के बाजू में पार्क कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। जेरी भैया हमारा स्वागत कर रहे हैं। और आ चुका है हमारा ऑटो रिक्शा, ये देखो दोस्तों। और चला हमारा ऑटो रिक्शा, चुक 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 चुक। चलो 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 भैया, जल्दी करो। चला हमारा ऑटो। ओ ये पहुंच गया है अपने स्थान पर। और जेरी भैया क्यों नहीं बजा रहे हो यार, क्या नाराज हो गए। चलो चलो भैया। और अब हमारे पास आने वाला है, ये देखो दोस्तों, डंपर आ चुका है, टोपी वाला डंपर। और अब इसकी बारी है, चलो भैया। और ये चला हमारा डंपर। अरे क्यों उछल रहे हो भैया, सीधे सीधे चलो। चला हमारा डंपर। और ये आ चुका है यहाँ पर, हमारा जेरी भैया स्वागत कर रहे हैं। और ये देखो दोस्तों, सारे पहुंच चुके हैं। ओ ये देखो दोस्तों, ये क्या है। वो ये तो गाय माता है, ये अपने बच्चे को दूध पिला रही है। ये देखो दोस्तों, कितनी बढ़िया है। ये देखो दोस्तों, है ना। ओ ये हमारा ट्रैक्टर है, टूल वाला ट्रैक्टर, ये देखो ये यहाँ पर है। और ये हमारी बाइक और सब यहाँ पर पहुंच चुके हैं, ये देखो।